रात के 2 बजे मैं एक सुनसान पटरियों पर खड़ी ट्रेन में चढ़ गया। पूरी ट्रेन खाली थी, पर डिब्बे में किसी। मैंने टॉर्च ऑन की। सीट नंबर 13 पर कोई बैठा था। उसका चेहरा धुंधला, आंखें काली खाई जैसी। वो धीमे से बोला, ये ट्रेन जिंदा लोगों के लिए नहीं है। डिब्बे की खिड़की के बाहर वही काली परछाइयां दौड़ती नजर आईं। पूरी स्पीड से अंधेरी सुरंग में घुस गई और स्क्रीन पूरी काली हो गई। रात के 2 बजे सुनसान प्लेटफॉर्म और वो पुरानी